अमरूद की एक ऐसी रेसिपी जिसे देखने के बाद आपके मुंह में तुरंत से पानी आ जाएगा और आप इसे बनाने को मजबूर हो जाएंगे। तो आज हम अमरूद से ऐसी 2 रेसिपी बनाकर तैयार करेंगे जिन्हें देखते ही आपके मुंह में एकदम से पानी आ जाएगा और आप भी इन्हें बिना बनाए नहीं रह पाएंगे। तो आज मैं बना रही हूँ अमरूद की चाट और अमरूद की चटनी। तो यहाँ पर मैंने अमरूद की चाट और चटनी बनाने के लिए 3 अमरूद ले लिए हैं। ये काफ़ी बड़े साइज़ के अमरूद हैं, आप चाहें तो छोटे अमरूद भी ले सकते हैं। अमरूद को मैंने यहाँ पर अच्छे से धो लिया है और इस तरीके से 2 पार्ट में कट करके चेक कर लेंगे कि इनके अंदर कीड़े वगैरह तो नहीं हैं, क्योंकि जो थोड़े से पके हुए अमरूद होते हैं उनमें कीड़े होने की पॉसिबिलिटी रहती है। तो आप इन्हें कट करके एक बार चेक कर लें। अमरूद एकदम साफ़ हैं, तो मैंने यहाँ पर इन्हें बीच में से कट कर लिया है और इनके ऊपर की जो लेयर होती है ना, वो थोड़ी सी डार्क हो जाती है। अगर आपको पसंद नहीं है तो आप उसे कट करके हटा दें। मुझे नहीं पसंद है तो मैंने जो लेयर होती है वो थोड़ी सी गंदी सी दिख रही थी, तो मैंने उसे कट करके निकाल दिया है। और इस तरीके से इसे कट करके इसके जैसे चाहे वैसे पीस आप यहाँ पर कट कर सकते हैं। अगर आप चाहे तो छोटे पीस भी कट कर सकते हैं और अगर आप चाहे तो मीडियम या बड़े साइज़ के भी पीस कट कर सकते हैं। मैंने कुछ इस तरीके से इन अमरूद को कट कर लिया है। जितनी चाट आपको बनानी है उसी के अकॉर्डिंग आप यहाँ पर अमरूद की क्वांटिटी ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने अमरूद को कट कर लिया है, तो चलिए अब इसमें मसाले मिलाते हैं। इसमें डाला है स्वाद के अनुसार नमक, थोड़ा सा काला नमक, लाल मिर्च पाउडर, आमचूर पाउडर, हरे धनिए की खट्टी चटपटी चटनी, इसी के साथ आधे नींबू का रस इसमें निचोड़ दिया है और इसके ऊपर एक ढक्कन रखकर मैंने इन्हें इस तरीके से शेक कर दिया है, जिससे कि जो सभी मसाले हैं वो अच्छे से मिक्स हो जाएं। और ये देखिए एकदम लाजवाब चटपटी तीखी चाट बनकर तैयार हो गई है। आ गया ना आपके मुँह में पानी? तो चलिए जाइए अमरूद लेकर आइए और इस तरीके से चाट बनाकर खाइए। मुझे तो ये चाट बहुत ज़्यादा पसंद आई, बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। आप भी एक बार बनाकर ट्राई ज़रूर करना। तो चलिए अब बनाते हैं अमरूद की चटनी। अमरूद की चटनी बनाने के लिए मैंने यहाँ आधा अमरूद लिया है और इसे इस तरीके से टुकड़ों में काटकर इस जार में डाल देंगे। इसे भी चेक कर लेंगे कि इसमें कीड़े वगैरह तो नहीं हैं। अगर आपने अमरूद की चटनी बनाकर अभी तक नहीं खाई है तो आप इस रेसिपी को देखने के बाद एक बार ट्राई ज़रूर करना, आपको बहुत पसंद आएगी। जैसे चाहे वैसे पीस में आप कट कर सकते हैं, क्योंकि हमें इसे यहाँ पर ग्राइंड करना है। 1 मुट्ठी पुदीना, 1 इंच अदरक का टुकड़ा और 2 मुट्ठी हरा धनिया मैंने धोकर रख दिया था। इन तीनों चीज़ों को इस जार में अमरूद के साथ ऐड कर लेंगे और स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। साथ ही 1 नींबू के रस को इसमें निचोड़ देंगे। 2 हरी मिर्च को इस तरीके से काट कर इसमें ऐड कर देंगे और 3 चम्मच पानी इसमें ऐड कर देंगे। साथ ही इसमें 2 पिंच जीरा डालकर ढक्कन लगाकर इसका पेस्ट बना लेंगे। और ये देखिए अमरूद की खट्टी मीठी चटपटी चटनी बनकर तैयार हो गई है। अगर आपको मेरी ये रेसिपीज़ अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं ऐसी ही एक और नई मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। थैंक यू सो मच।